एक छींक काफ़ी आम चीज़ है। जब हम छींकते हैं तो हमारे लंग्स में मौजूद फ्लूइड हमारे नाक और मुंह से निकल जाती है। ये तो सबको पता है, लेकिन कितनी स्पीड से निकलती है मैं बताता हूँ। यह हमारे मुंह से और नाक से 35 मीटर पर सेकंड या फिर 160 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से निकलती है। ये तो बात हुई स्पीड की। अब ये कितनी दूर जाती है ये भी बता देता हूँ। हमारे छींक में मौजूद बड़े ड्रॉपलेट्स कुछ 2 मीटर तक चले जाते हैं। वहीं जो छोटे ड्रॉपलेट्स होते हैं वो इनसे काफ़ी ज़्यादा दूर जाते हैं, इनसे कुछ 4 गुना दूर यानी 8 मीटर तक। क्या ये फैक्ट आप जानते थे? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना।